ମୋର ପ୍ରିୟର ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନେ ମଧୁବାବ ଦ୍ୱାରା ଆୟୋଜିତ ଆଜିର ଏହି ସଂସ୍କୃତ ଶିକ୍ଷାଦାନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ମୁଁ ସୁନିତା ପାତ୍ର ତୁମମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ପିଲାମାନେ ତୁମେମାନେ କେବେ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଯାଇଛ? ହଁ, ନିହାତି ଭାବରେ ବଣଭୋଜି କରିବା ପାଇଁ କେବେ କେବେ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଯାଇଥିବ। ତେବେ ପିଲାମାନେ ଜଙ୍ଗଲରେ କେତେ ସବୁ ଭୟଙ୍କର ପଶୁମାନେ ରହୁଛନ୍ତି, ଆଉ କେତେ ଛୋଟ ଜୀବ ମଧ୍ୟ ରହୁଛନ୍ତି, ତୁମେମାନେ ତ ନିହାତି ଭାବରେ ଜାଣିଥିବ, ତାକୁ ଚିଡ଼ିଆଖାନା ମାନଙ୍କରେ ମଧ୍ୟ ଦେଖିଥିବ। ତେବେ ତୁମ ପାଇଁ ମୁଁ ଏଠି କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ ରଖିଛି, ଚାଲ ସେ ପ୍ରଶ୍ନ ଗୁଡ଼ାକୁ ଆମେ ଦେଖିବା ଆଉ ତାର ଉତ୍ତର ମଧ୍ୟ କରିବା। ଦେଖ, ଏଠି ତୁମ ପାଇଁ ପ୍ରଶ୍ନ କେତୋଟି ମୁଁ ରଖିଛି। ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ଆମେ ଦେଖିବା, କ'ଣ ଅଛି ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନ? ଅରଣ୍ୟ କେ ଜନ୍ତବହ ନିବସନ୍ତି? ଅରଣ୍ୟରେ କେଉଁ ଜୀବମାନେ ବାସ କରନ୍ତି? ଉତ୍ତରରେ କ'ଣ ହବ କୁହ ସବୁ। ଅରଣ୍ୟରେ ବାଘ, ସିଂହ, ହାତୀ, ଭାଲୁ ଇତ୍ୟାଦି ପଶୁ ବାସ କରନ୍ତି। ତେବେ ଦ୍ୱିତୀୟ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖ, ଅରଣ୍ୟ କହ ରାଜା ଭବତି? ଅରଣ୍ୟରେ ରାଜା କିଏ ହୋଇଥାଏ? ଅରଣ୍ୟର ରାଜା ବୋଲି ଆମେ କାହାକୁ କହୁ? ହଁ, ଠିକ ଉତ୍ତର କହିଛ, ଅରଣ୍ୟର ରାଜା ହେଉଛି ସିଂହ। ସିଂହକୁ ଆମେ ଜଙ୍ଗଲର ରାଜା ବୋଲି କହିଥାଉ। ତୃତୀୟ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ଆମେ ଦେଖିବା, ଏକସ୍ୟ କ୍ଷୁଦ୍ର ଜୀବସ୍ୟ ନାମ ବଦତୁ? ତାହେଲେ ଜଙ୍ଗଲରେ ବାସ କରୁଥିବା କୌଣସି ଗୋଟିଏ ଛୋଟ ଜୀବର ନାମ କୁହ। ହଁ, ଠିକ କହିଛ, କ'ଣ ତା ନା? ଠେକୁଆ। ଠେକୁଆ ହଉଛି ଗୋଟେ କ୍ଷୁଦ୍ର ଜୀବ। ତେବେ ପିଲାମାନେ, ତୁମମାନଙ୍କର ସଂସ୍କୃତ ବହିରେ ଏହି ପଶୁମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଯୋଉ ପଶୁ କିଛି ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ନେଇକି ଗୋଟେ ଗଳ୍ପ ଅଛି, ତୁମେମାନେ ଜାଣିଛ ତା ନାଁ କ'ଣ? ହଁ, ଠିକ କହିଛ, ସିଂହ ଶାସକ କଥା। ତେବେ ଆଜି ଆମେ ସେହି ସିଂହ ଶାସକ କଥା ବିଷୟରେ କିଛି ପଢ଼ିବା। ଏଠି ଛାୟାଚିତ୍ରରେ ତୁମମାନଙ୍କୁ ସିଂହ ଆଉ ଶାସକର ଚିତ୍ର ଦିଆଯାଇଛି। ସିଂହ ଶାସକ କଥା ବିଷୟରେ ଆମେ ଏବେ ପଢ଼ିବା। ପିଲାମାନେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଏହି ଗଦ୍ୟାଂଶଟିକୁ ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ଉଚ୍ଚାରଣ କରି ପଢ଼ିବା। ବିଷୟୋୟମ୍ ପଞ୍ଚତନ୍ତ୍ରମ୍ ଇତି ଆଖ୍ୟାୟିକା ଗ୍ରନ୍ଥାତ୍ ଆନୀତଃ। ଏଷା ଆଖ୍ୟାୟିକା ପଣ୍ଡିତ ବିଷ୍ଣୁ ଶର୍ମଣା ସୁଖେନ ବାଳାନାମ୍ ନୀତିଶିକ୍ଷାର୍ଥମ୍ ବିରଚିତା। ପଶୁପକ୍ଷୀଣାମ୍ ଚରିତ୍ର ମାଧାରୀକୃତ୍ୟ ନିତ୍ୟୋପଦେଶପୂର୍ଣ୍ଣଃ କଥାଃ ଅତ୍ର ଉପଲଭ୍ୟନ୍ତେ। ପ୍ରକୃତପକ୍ଷେ ପଞ୍ଚତନ୍ତ୍ରମ୍ ଏବ ବାଳାନାମ୍ ସର୍ବୋତ୍ତମଃ ଶିକ୍ଷଣୀୟଃ ଗ୍ରନ୍ଥଃ। ପ୍ରଦତ୍ତ ସିଂହଶାସକ କଥାୟାମ୍ ବୁଦ୍ଧିବଳେନ କଥମ୍ ଅତ୍ୟାଚାରିଣଃ ବିନାଶଃ ସମ୍ଭବେତ୍ ତଦେବ ପ୍ରତିପାଦିତମ୍। ମୂଳ କଥାୟାଃ ସଂକ୍ଷେପଣମ୍ ଅତ୍ର ବିହିତମ୍। ପିଲାମାନେ, ଏହି ଉପକ୍ରମ ଭାଗଟିରେ କ'ଣ ସବୁ ସନ୍ଧିଯୁକ୍ତ ପଦ ଅଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ତାକୁ ପଢ଼ିବା। ଦେଖ, ପ୍ରଥମ ପଦ କ'ଣ ଅଛି? ବିଷୟୋୟମ୍, ବିଷୟଃ ଯୁକ୍ତ ଅୟମ୍ ବିଷୟୋୟମ୍। ଚରିତ୍ର ମାଧାରୀକୃତ୍ୟ, ଚରିତ୍ର ମାଧାରୀକୃତ୍ୟ, ଚରିତ୍ରମ୍ ଯୁକ୍ତ ଆଧାରୀକୃତ୍ୟ ଚରିତ୍ର ମାଧାରୀକୃତ୍ୟ। ନିତ୍ୟୋପଦେଶପୂର୍ଣ୍ଣଃ ନୀତି ଯୁକ୍ତ ଉପଦେଶପୂର୍ଣ୍ଣଃ ନିତ୍ୟୋପଦେଶପୂର୍ଣ୍ଣଃ। ପଞ୍ଚତନ୍ତ୍ରମେବ ପଞ୍ଚତନ୍ତ୍ରମ୍ ଯୁକ୍ତ ଏବ ପଞ୍ଚତନ୍ତ୍ରମେବ। ସର୍ବୋତ୍ତମଃ ସର୍ବ
युक्त उत्तमः। तदेव तत् युक्त एव। संभवेत सम युक्त भवेत संभवेत। पिला माने एही सबु संधि युक्त पदर आमे भल भाबरे संधि विच्छेद कले वर्तमान सही उपक्रम भागटी रे जेउ सबु कठिन पद अछि तार अर्थ को मध्य आमे पढ़िबा। देख कठिन पद मानकर अर्थ कौन अछि कठिन पद आख्यायिका ग्रंथात आख्यायिका ग्रंथात आर कौन अर्थ ना गल्प ग्रंथरु आख्यायिकार अर्थ हेउची गल्प आनितः अर्थ ना अणा जायची सुखेन सुखेन माने सुखरे बा सहजरे विरचिता विरचितार कौन अर्थ रचित होईची रचित होईची कथम कथम रा अर्थ किपरि संभवेत अर्थ संभव होई पारे नीति शिक्षार्थम नीति शिक्षा पाई विहितम विहितम रा कौन अर्थ ना करा जायची। तेबे पिला माने आमे सबु कठिन पदर अर्थ को मध्य जानिनेले वर्तमान उपक्रमर सबु पंक्ति मानंकर अर्थ को मध्य आमे पढिनाबा ताको आमे कोन कहबा वाक्य अर्थ प्रत्येक वाक्यर अर्थ को आमे एबे जानिबा। विषयोयम् पंचतंत्रमिति आख्यायिका ग्रंथात् आनीतः कोन तार अर्थ एही विषयटी पंचतंत्र नामक आख्यायिका ग्रंथरु आसीअछि। एषा आख्यायिका पंडित विष्णु शर्मणा सुखेन बालानम नीतिशिक्षार्थम विरचिता। एही कथा ग्रंथ पंडित विष्णु शर्मा द्वारा अनायासरे शिशुमानंकर नीतिशिक्षा पाई रचित होईछि। पशुपक्षीणां चरित्रमाधारीकृत्य नीत्युपदेशपूर्णः कथाः अत्र उपलभ्यन्ते। पशुपक्षीमानंकर चरित्रकु आधार करी उपदेशपूर्ण कथागुडिक एठारे उपस्थापन करा जायछि। पिला माने तुमे माने सबु जानिलो एही जो सिंहशशक कथाडी केउठि आसी अछि ना पंचतंत्र नामक गोटे आख्यायिका ग्रंथरु आसीछि। सेही आख्यायिका ग्रंथ को किए लिखिछन्ति ना पंडित विष्णु शर्मा लिखिछन्ति। काहेकि लिखिछन्ति ना अनायासरे शिशु माने नीति शिक्षा पाई परिबे। पुणी सेहिथरे सब पंचतंत्र रे से कोन सब लिखिछन्ति ना पशु पक्षी मानंकर चरित्र को आधार करी उपदेशपूर्ण कथा गुड़ाक लिखिछन्ति। तापर आमे पढ़िबा प्रकृत पक्षे पंचतंत्रमेव बालानां सर्वोत्तमः शिक्षणीयः ग्रंथः। प्रकृत पक्षरे पंचतंत्र ही शिशुमानंकर सर्वोत्तम शिक्षणीय ग्रंथ। पिला माने पंचतंत्र रु ही अति सहजरे सबु नीति शिक्षा को पाई परिबे। प्रदत्त सिंहशशक कथायम बुद्धिबलेन कथम अत्याचारिणः विनाशः संभवेत तदेव प्रतिपादितम्। प्रदत्त सिंहशशक कथारे बुद्धि बलरे किपरि अत्याचारीर विनाश संभव हुए ताहा ही प्रतिपादन करा जायछि। तले एही जो आमे सिंहशशक कथाटी पढ़िबा सेठी गोटे अत्याचारी सिंहर बध केमिति गोटे छोटो चतुर ठेकुआटे करि परछि से विषयरे पढ़िबा। मूल कथा यहा संक्षेपणम अत्र विहितम मूल कथा वस्तुर संक्षेप एठारे उपस्थापन करा जायछि। तेबे पिला माने एही गद्य भागरे थिबा किछिटा सकारण विभक्ति युक्त पदकु आमे पढ़िबा। देख
विषयः सकारण विभक्ति कले कौन हब तार कारण कौन ना उक्ते कर्मणि अविभक्ति कौन प्रथमा उक्ते कर्मणि प्रथमा विभक्ति हब आख्यायिका ग्रंथात एठी आमे विभक्ति कले कौन हब ना पंचमी पंचमी विभक्ति हब तार कारण कौन ना एकु आमे अपादाने पंचमी कहिबा आख्यायिका ग्रंथात अपादाने पंचमी पंडित विष्णु शर्मणा अनुक्ते कर्तरी तृतीया एठी शर्मणा तृतीय विभक्ति होइकी अछि बालानम कौन अवतार सकारण विभक्ति ना से षष्ठी बुद्धि बलेन करणे तृतीया सेमिति सुखेन आर कौन हब सकारण विभक्ति प्रकृत्यादिभ्यः तृतीया प्रकृत पक्षे अधिकरणे सप्तमी सिंह शशक कथायाम विषयाधिकरणे सप्तमी एठारे हब मूल कथायाह एठारे आमे सकारण विभक्ति कौन करिबा ना क्रोध जोगे षष्ठी तेले एगुडी का सबु गला आमर सकारण विभक्ति तेबे आमे पाठ भीतर को प्रवेश करिबा जेउठारु तुम पई गपर आरंभ होईछि कस्मिश्चित बने भासुरको नाम सिंहः प्रतिवसति स्म अथासौ नित्यमेव अनेक मृगशशकादीन् व्यापादयति अथान्येद्युः तद्वनजाः सर्वे वराहादयो मिलित्वा तमभ्युपेत्य प्रोचुः स्वामिन् किमनेन सकलमृगवधेन नित्यमेव यतस्तव एकेनापि मृगेण तृप्तिर्भवति अद्य प्रभृति तवात्रोपविष्टस्य जातिक्रमेण प्रतिदिनमेको मृगो भक्षणार्थं समेष्यति एवं कृते तव तावत् प्राणयात्रा क्लेशं विना भविष्यति अस्माकं च पुनः सर्वोच्छेदनं न स्यात् तेबे पिलामाने आमे एही गद्यांशटिकु स्पष्ट भावरे उच्चारण कले तेबे एही गद्यांशरे थिबा संधिपदकु मध्य आमे पढ़िबा देखो एठी तुम पई गोटे छायाचित्र रखा जायछि सिंह एठी तार गुंफा द्वार रे अछि सबु बणर अन्य सबु जीव माने ताकु आसी प्रस्ताव दौछन्ती पिला माने वर्तमान आमे किछिटा संधि पद को देखिनबा कस्मिश्चित ताकु आमे संधि विच्छेद कले कौन हब कस्मिन युक्त चित कस्मिन युक्त चित अथासौ अथासौ को आमे संधि विच्छेद कले कौन हब अथ युक्त असौ अथासौ नित्यमेवानेक नित्यम युक्त एव युक्त अनेक नित्यम युक्त एव युक्त अनेक अथान्येद्युः अथ युक्त अन्येद्युः अथान्येद्युः तद्वनजा तत् युक्त वनजा तद्वनजा वराहादयो वराह युक्त आदयः प्रोचुः प्र युक्त उचुः किमनेन किम युक्त अनेन किमनेन जतस्तव जतः युक्त तव जतस्तव तमभ्युपेत्यः तम युक्त अभ्युपेत्यः तमभ्युपेत्य तम युक्त अभ्युपेत्य तेबे आमे एही संधि विच्छेद गुडीकु जानिनेले वर्तमान शब्द गुड़िकर अर्थ को पढ़िबा देख किछिरा कठिन पद अछि तुम पई जार अर्थ आमे एठी लिखि देछु कस्मिश्चित बने कौनसी गोटे बण रे कौनसी एक बण रे
प्रतिवसति स्म बास करुथिला बास करुथिला व्यापादयति मारी पकाए अन्ये द्युहु अन्ये एक दिनरे अन्ये द्युहु अन्य एक दिनरे तद बन जाहा सही बनरे जात होइथिबा तद माने सही बन जाहा बनरे जात होइथिबा मिलित्वा मिलित होई तमभ्युपेत्य तांको निकट को जाय तम जो माने तार तांको तमर अर्थ होची तांको अभ्युपेत्य निकट को जाय तमभ्युपेत्य प्रोचुहु कहिले अद्य प्रभृति आजि थारु भक्षणार्थम भोजन पाई भक्षणार्थम कोन अर्थ भोजन पाई समिष्यति आसिव एवं कृते कोन अर्थ एही भली करन्ते एही भली करन्ते क्लेशम बिना बिना कष्टरे सर्वोच्छेदनम समस्तंक विनाश समस्तंक विनाश तेबे पिला माने आमे कठिन पद मानंकर अर्थ को मध्य जानि नेले वर्तमान वाक्य अर्थ को देखिबा पिला माने वर्तमान आमे गद्यांश टीर अर्थ को बुझि नबा कस्मिश्चित बने कोनोसी गोटे बणरे भासुरको नाम सिंहः भासुरको नामक सिंहटिए प्रतिवसति स्म बास करुथिला अथासौ नित्यमेव नित्यमेवानेक मृगशशकादीन् व्यापादयति अथासौ एहा परे से नित्यम सबुदिने अनेक मृग शशक मानंकु मारुथिला अथान्यद्युहु तद बन जाहा तेणु ता अन्य कोनसे गोटे दिन सही बणरे जात होइथिबा पशु माने सर्वे समस्ते बराहादय बराहा बराह आदि पशु माने मिलित्वा मिसी करी तमभ्युपेत्य ता पाखकु का पाखकु सिंह पाखकु आसी प्रोचुहु माने कहुछन्ति कहिले स्वामिन की मनेन सकल मृग बधेन की मनेन सकल मृग बधेन कोन कहुछन्ति सबु पशु माने आसी कि सिंह को ना हे स्वामी जेहेतु पशु मानकर राजा सिंह तेनकरे से सिंह को स्वामी बोली संबोधन करचन्ति स्वामिन की मनेन सकल मृग बधेन हे स्वामी कौन प्रतिदिन मृग बध द्वारा नित्यमेव माने प्रतिदिन जतस्तव एक नाभि जेहेतु आपणकर गोटे पशु रे ही मृगेण माने गोटे मृग रे ही तृप्तिर भवति तृप्ति हे जाउची अर्थात तुमे गोटे ही मृग खाइले तुमे संतुष्ट हो जाउछ बा तुम भोक मरि जाउछि ताले तुमे काहे कि बाहर को शिकार पय जाउछ आउ समस्ते सेति पय भयभीत होई बाहरि बा पय बा अनाय आसरे जंगल रे जलप्रतल करबा पय डरु छंदि अद्य प्रभृति तबात्रोपविष्टस्य तबात्रोपविष्टस्य जाति क्रमेण प्रतिदिन मेको मृग भक्षणार्थम समिष्यति अद्य प्रभृति आजि थारु एठारे तबात्र उपविष्टस्य तब माने तुमर अत्र माने एठारे उपविष्टस्य एठारे बसि थाई कि जाति क्रम रे प्रतिदिन गोटिए मृग भक्षणार्थम भोजन पाई समिष्यति सिंह पाखकु जिबे एवं कृते एहा बा एही परी करिबा द्वारा तब ताबत तुमर प्राण यात्रा एही परी करिबा द्वारा तुमर जीवन यात्रा क्लेशम बिना बिना कष्ट रे भविष्यति
चलिब। क्लेशम रो अर्थ आमे जानिछे कष्ट, कष्ट बिना चलिब बा हब, तुमरो प्राण यात्रा बिना कष्ट रे हब। अस्माकं च पुनः सर्वोच्छेदनम न स्यात्, आम मानकर मध्य पुणी सर्वोच्छेदन हब नाही। तेबे वर्तमान आमे एही गद्यांशटीर सकारण विभक्ति को जानिबा। कौन अच्छे शब्द देख, बने, यार सकारण विभक्ति कौन हब, अधिकरणे सप्तमी। देख एटी लिखा जाइछे अधिकरणे सप्तमी। भासुर को ताको आमे सकारण विभक्ति कले कौन हब, नाम अव्यय पद लागिला, तेणु करी भासुर को गोटे ना सिंहर ना, तेणु नाम अव्यय जोगे प्रथम विभक्ति। सिंह, सिंह कौन हब, ना कर्तरी प्रथमा हब। ससकादिन कौन हब तार सकारण विभक्ति, ना कर्मणी द्वितीया। सकल मृग बधेन एठी ता पूर्वरु किम शब्द लागिछि, तेणु करी किम जोगे तृतीय विभक्ति एठारे हब। एकेन मृगेण एठारे सकारण विभक्ति कले आमे करणे तृतीया लिखिबा। प्राण यात्रा, प्राण यात्रा कौन हब, ना कर्तरी प्रथमा। तापर अछि क्लेशम, क्लेशम बिना अछि बहिरे, तेबे बिना शब्द लागिथिबा हेतु एठी आमे द्वितीय विभक्ति करिबा बिना जोगे द्वितीया। अस्माकम कौन हब, अस्माकम रो सकारण विभक्ति, ना से से षष्ठी। बुझि पारल पिला माने सकारण विभक्ति गुड को सब जानि पारल। तेबे आमे प्रथमे उपक्रमटी को पढ़िले, तापरे तुमर गद्य भागर बा जेऊ गप अछि तार प्रथम अंशटी को आमे पढ़िले, सेथि तुमे माने सब भल भाबरे बुझि पारिथिबो। तेबे तुम पई एठी किछिटा प्रश्न मु रखिछि, तार उत्तर तुमे दियो। सिंह शासक, सिंह शासक कथा इति विषयः कस्माद् अनितः, सिंह शासक जो कथा जो विषयटी आमे पढ़िले केउठु आसि अछि, केउठु आसि अछि मने पकाओ। हाँ ठीक उत्तर कहिछ, पंचतंत्र। नामक कथा ग्रंथरु आसि अछि। द्वितीय प्रश्न देख, बालानाम सर्वोत्तम शिक्षणीय ग्रंथ कह, पिलामानंक पाई सर्वोत्तम शिक्षणीय ग्रंथ कोडा। हाँ ठीक उत्तर देच, कोडा ना पंचतंत्र। पंचतंत्र पढ़िकी पिलामाने अति सहजरे नीति शिक्षा को पाई परिबे। सिंह नित्यम कान व्यापादयति, सिंह प्रतिदिन कहाकु मारथला, कहाकु मारथला। हाँ ठीक उत्तर कहिछ, पशु मानंकु मारथला। के मिलित्वा भासुरकम उपेत्य प्रोचुहु, केऊ माने मिसिकरि भासुरक पाखु को जाई कहिले, केऊ माने ना बराह आदि पशु माने। पिला माने आमे प्रश्न गुड करो उत्तर तो करि नेले, वर्तमान तुम पाए मु किछिटा संधि विच्छेद करिके पद रखिछि, ताकु तुमे संधि करबा को चेष्टा करो। तत युक्त एव कोन हबो कहले देखि, हां कोन हबो तदेव, तदेव। प्रयुक्त उचुहु कौन हब, ताको संधि कले प्रोचुहु।
संयुक्त एष्यति कौन हम देखो संधि कले समेष्यति तेबे पिला माने तुमे माने गद्यांश टी पढ़िल तार अर्थ भी जानिल वर्तमान आमर प्रश्न गुड़िकर उत्तर को मध्य तुमे कल तले पिला माने आज पई एतिकी धन्यवाद।